हाय फ्रेंड्स। सर्दियाँ आते ही बच्चे हों चाहे बड़े, सबको कभी कम तो कभी ज़्यादा कोल्ड और कफ़ की दिक्कत जो है वो परेशान करती रहती है। तो आइए हम इसकी आज होम रेमेडीज़ ही जानते हैं, छोटी-छोटी जिसको यूज़ करके हम काफ़ी हद तक इससे निजात पा सकते हैं। तो सबसे पहले हम बात करेंगे टिप नंबर 1। सबसे पहले हम गुनगुना पानी लेंगे, इसमें हाफ़ टेबल स्पून नमक लेंगे और इसको अच्छी तरह से मिलाकर मॉर्निंग में खाली पेट इसे कुल्ला करने के बाद इसको पी लेंगे। और रात को सोने से पहले भी हम इस तरीके से इसको ले सकते हैं। और सेकंड, ये जिंजर है, इसको अच्छी तरह से पील करके और ऐसे छोटे टुकड़ों में कट कर लेंगे और इस पर भी हम इस तरीके से नमक स्प्रेड करके और थोड़ा थोड़ा इसको हम अपने दाढ़ के नीचे रख लेंगे और एकदम चबाकर नहीं खाएंगे। धीरे धीरे इसका रस जो है वो जाता रहेगा और वो हमें रिलीफ देगा खांसी में। टिप नंबर 3, ये अदरक मैंने कद्दूकस कर लिया है। इसमें से इस तरह से जब हम प्रेस करेंगे तो इसमें से ये इसका अदरक का रस निकलता है और इसमें हम हनी ऐड करेंगे। हनी ऐड करके अच्छी तरह से मिक्स करेंगे। मिक्स करके इसको हम एक कटोरी में रख लेंगे और टाइम टू टाइम इसको थोड़ा थोड़ा हम आधी आधी स्पून से कम हम इसको खाएंगे तो ये भी हमें काफ़ी रिलीफ देती है खांसी में। और एक बात बहुत ज़रूरी है, कई लोग होते हैं उनको अदरक सूट नहीं करती, तो वो इस चीज़ का ध्यान रखें। टिप नंबर 4, ये पिसी हुई काली मिर्च, हाफ़ टेबल स्पून काली मिर्च लेंगे और इसमें हाफ़ टेबल स्पून हम हनी ऐड करेंगे और इसको अच्छी तरह से मिक्स करने के बाद हम इसको भी हम थोड़े थोड़े टाइम मिक्स करके रख भी सकते हैं हम इसको, या फिर जब हमें लेना हो, जब भी हम जितनी क्वांटिटी में हमें लेना है उस हिसाब से बनाकर हम इसको यूज कर सकते हैं। तो ये काफ़ी बेनिफिशियल है और इसके कोई साइड इफ़ेक्ट नहीं है, इसे हर कोई ले सकता है। टिप नंबर 5, ये छोटी मिश्री है। जब हमें खांसी कंटिन्यू उठती जाती है तो हम इसको कुछ इसके दाने लेकर मुंह में डालेंगे और इसको चबाकर नहीं खाएंगे, धीरे धीरे चूस कर जैसे कैंडी खाते हैं उस तरीके से हम इसको खाएंगे तो ये भी हमें काफ़ी रिलीफ देती है। और एक जो है, ये गुनगुने पानी में हम 2 टेबल स्पून हनी का यूज करके अच्छी तरह से मिक्स करके मॉर्निंग में खाली पेट उसे लेंगे, वो भी हमें जो हमारे गले में पेन हो जाता है खांसी की वजह से उसमें काफ़ी रिलीफ देती है। थैंक यू। प्लीज़ लाइक एंड सब्सक्राइब माई चैनल।